कौन कह रहा था भाई कि गाय को पानी नहीं पिलाता? आपका भाई भाई सारे पुण्य करता है। ऐसा नहीं कि मैं वीडियो बना के दिखाता हूँ भाई, नेताओं की तरह नहीं है हम, ठीक है? नेताओं की तरह बात करने वाले नहीं हैं हम। पानी पिलाते हैं। अभी गाय पानी पी के यहाँ खड़ी है और गाय आएगी अभी पानी पिएगा। मैं अपने गेट के पास रखता हूँ मेरे भाई। मेरे को मत बताओ कमेंट में कि भाई आप पानी पिला देते, वीडियो नहीं बनाते। मैं जो हकीकत है वो दिखाता हूँ। और देख लो अभी भी यहीं खड़ा है, देख लो भाई। मैं भाई सच बोलता हूँ, जो हकीकत रहता है वही बोलता हूँ। लोगों की तरह झूठ नहीं बोलता भाई, मेरे तरह भाई झूठ नहीं बोलता।